अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास एक सेट है Redmi 9A का। इसमें प्रॉब्लम ये है कि यानी कि ये ना अगर हम बैटरी उतार भी दें तो फिर ये ना कि मैं आपको दिखाता हूँ, बैटरी उतार के भी ये ना USB चार्जर पे ऑटो एम्पेयर लेता है। ये देखें, मैं कनेक्ट करता हूँ इसके साथ। आप इस पर देखें, बैटरी मैंने उतारी हुई है इस पर, और ये देखें इस पर 0.5 जो है एम्पेयर ले रहा है इस पर। तो इसको हम ट्रेसिंग करते हैं कि इसमें क्या मसला है जो इस वजह से ये सेट हमारा डेड है। यानी कि जो हम बैटरी लगाने से बैटरी ना लगी हो तो इसको एम्पेयर नहीं लेना चाहिए, और ये फ्लैक्चुएट करता है। देखता हूँ इसे, चेक करते हैं ट्रेसिंग करके कि क्या मसला है इसमें लगी हुई है MT63 CRV जो काफ़ी ज़्यादा सेटों में लगी हुई है इसमें। इसके हम यहाँ पे ट्रेसिंग करके देखते हैं हमें कोई शॉर्ट यहाँ पे मिलता है कि नहीं। हम बीप मोड पे करते हैं यहाँ पावर IC के पास हमने सारे कैपेसिटर चेक कर लिए हैं। इस पर हमें कोई शॉर्टेज नहीं मिली। फिर भी ये जो है ना बैटरी उतारने पे ऑटो एम्पेयर ले रहा है। इसकी शील्ड हमने उतारी हुई है। प्रोसेसर वाली साइड पे चेक करते हैं, वहाँ पे कोई प्रोसेसर की शील्ड उतारी है, यहाँ पे चेक करते हैं। पावर IC को रिमूव कर दिया।
लगा देंगे इसके ऊपर, यूवी लगाम लगा के देखते हैं आगे ये फॉल्ट हल होता है। ये देखें दोस्तों, इस पे ये ना इस पॉइंट पे हमने यूवी मास्क कर दिया है यहाँ पे। इसमें अब थोड़ा बड़ा करके क्लियर करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये पॉइंट इसमें मैंने वो पेस्ट लगा दिया, ये ग्रीन ग्रीन आपको नज़र आ रहा होगा ये वाला। इस पे हमने यूवी मास्क कर दिया है और अब देखते हैं इसको आईसी लगा के क्या इसकी सिचुएशन बनती है, क्या ऑन होता है सेट हमारा, क्या नहीं होता। ये देखें, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेट ऑन हो चुका है। इसमें जो फॉल्ट था वो हमने क्लियर कर लिया ना।